नमस्कार जय श्री जगन्नाथ। एटा हूँ पिपली गछ देखु पिपली केमती पिपली गत वर्षर फल यहाँ देखु ए वर्ष ए हूँ बेसी हैनी ए सब पिपली ओडिशा रे काश थंडा यह विशेषकर व्यवहार होता है। पिपली गुंड को घी रे भाजी नचेत महूरे दिन को 2 थर खाइले काश कम होता है। पिपली रे नियोलिग्नान्स नामक एक प्रकार कंपाउंड रही यार एंटी माइकोबैक्टेरियल एंटी इन्फ्लामेटरी एवं एंटी ऑक्सीडेंट गुण रही। तेणु आयुर्वेद रे पिपली गुड़ाए औषध तैयारी हुए। चाइना रे आर्थराइटिस एथरू औषध तैयारी होतुला। आम ओडिशा रे घरोई उपचार काश ही बहुत बहुल भाव में व्यवहार हुए।